من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما، وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما، ربي زدني علما. معزز السامعين الكرام، حاضرين الجماعة، میرے دینی بھائیو اور بہنوں، آج کے خطبہ جمعہ میں والدین کے ساتھ حسن سلوک کے تعلق سے کچھ باتیں عرض کی جائیں گی، اور اس امید کے ساتھ کہ ہم پورا تحیہ کریں، پورا یقین اور پختہ عزم مسلم کر لیں کہ ہم والدین کے ساتھ حسن سلوک کریں گے اور کبھی بھی ان کے ساتھ بدتمیزی اور بدسلوکی کا مظاہرہ کبھی نہیں کریں گے. اللہ رب العالمین ہمیں اس چیز کی توفیق دے، آمین. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں اپنے حقوق کے ساتھ والدین کا حق کا بھی ذکر کیا ہے، والدین کے حقوق کا بھی ذکر کیا ہے، اور ذکر کرنے کے بعد اس بات کو ثابت کیا ہے کہ والدین کا حق کس قدر زیادہ ہے. حقوق العباد میں سے سب سے پہلا درجہ جو آتا ہے والدین کا، کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے، ان کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کیا جائے، اچھا سلوک کیا جائے. جیسا کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. اللہ رب العالمین نے، تیرے رب نے فیصلہ کر دیا کہ تم اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک نہ ٹھہراؤ، کسی دوسرے کو شادی نہ ٹھہراؤ، بلکہ اس کو اکیلا جانو، ایک جانو، کیونکہ وہی ساری چیزوں کا پالنہار ہے، وہی ساری چیزوں کا پالنے والا ہے، وہی ساری چیزوں کا پیدا کیا ہے، انہوں نے ہی ساری چیزوں کا پیدا کیا ہے. تو اللہ رب العالمین نے فیصلہ کر دیا کہ تم ان کی عبادت کرو، ان کے سوا کسی دوسرے کی عبادت نہ کرو. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور اس چیز کا بھی فیصلہ کر دیا، اس چیز کا بھی حکم دیا کہ تم والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا، کہ ان دونوں میں سے
कोई या एक बुढ़ापे की उम्र में पहुंच जाए तो तुम उनको उफ तक भी ना कहो, वला तरहुमा वकुल्लहुमा कौलन करीमा, और ना ही उनको छिड़को वकुल्लहुमा कौलन करीमा, और तुम उनके साथ नरमी का बर्ताव करो, अच्छा अच्छी बातें करो। और आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वक्फिस लहुमा जनाह अज़्ज़ुल्ल मिन अर-रहमा वकुल रब्बि इरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, कि उनके लिए रहमत का बाजू झुका दो। वकुल रब्बि इरहमहुमा, और कहो कि ऐ मेरे रब, तू मेरे वालिदैन पर उसी तरह रहमत रहम का और शफ़क़त का बर्ताव कर जिस तरह के उसने मुझे छोटे में मेहनत और मशक्कत के जरिए से रहमत और मशक्कत का बर्ताव किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस आयत करीमा में अगर हम गौर फिक्र करें तो हमें कई चीजें सामने आती हैं। अब्दुल रहमान अल्लामा सिद्दीक हसन खां भोपाली रहमतुल्लाह ने इस आयत की तशरीह करते हुए फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वालिदैन अपने हुकूक के साथ वालिदैन का जिक्र किया है। क्यों जिक्र किया है? इसकी एक वजह यह है कि जिस तरह इंसान के वालिदैन एक होते हैं, यानी माँ बाप एक होते हैं, उसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन भी एक ही है। गोया के दोनों के दरमियान किसी हद तक का मुवासलत पाई जाती है। इस वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दोनों को एक साथ जिक्र किया, और जिक्र करने के बाद इस बात का भी वादे किया कि वालिदैन का किस कदर हक है, कि वालिदैन का हक बहुत ज्यादा है, इस बात को भी साबित किया। जबकि अब्दुल रहमान गिलानी रहमतुल्लाह इस आयत की तशरीह करते हुए फरमाते हैं कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों को पैदा किया, आसमान जमीन सूरज चांद सितारे सारे चीजों को पैदा किया, और इंसान की सारी जरूरियात को जमीन से वाबस्ता कर दिया, इंसान की सारी जरूरियत को जमीन से वाबस्ता कर दिया, और फिर उसके बाद फरमाते हैं कि जब इंसान और फिर इंसान को अपनी यानी इंसान की परवरिश का जरिया बज़ाहिर वालिदैन को करार दिया, इंसान को परवरिश का बज़ाहिर जरिया वालिदैन को करार दिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वालिदैन के दिल में इस कदर शफ़क़त और मोहब्बत डाल दी जिसके वजह से हम परवरिश हुए और हम पले बढ़े। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे अंदर ये वालिदैन के अंदर शफ़क़त मोहब्बत ना डाल दिया होता तो हमारी सही तरह से परवरिश नहीं होती। ये बात हकीकत है कि इंसान के बच्चे जिस तरह से परवरिश करने में यानी परवरिश में जिस कदर मेहनत और मशक्कत उठाते हैं, कोई जानवर का बच्चा इस तरह परवरिश नहीं पाता। वालिदैन यानी माँ अपने बच्चों के आराम के लिए छोटे में अपने बच्चों के आराम के लिए अपना आराम कुर्बान कर देती है, रात रात जागती रहती है और बच्चों को आराम पहुंचाने का ख्याल करती है, बच्चों के देखभाल करती है। फिर जब दोनों के और वालिदैन परवरिश करते हैं तो पर भी माल और रुपया पैसा वगैरह खर्च होता है, तो इस तरह से हमारी परवरिश होती है। यह परवरिश जबकि वालिदैन इतना मेहनत और मशक्कत करके हमारी परवरिश करें, और जब वही वालिदैन बुढ़ापे की उम्र में पहुंच जाए, ज़ईफ हो जाए, कमजोर हो जाए, नादवा हो जाए, तो क्या हम उनके साथ बदसुलूकी करेंगे? क्या हम उनके साथ बदसुलूकी का मुजाहरा करेंगे? क्या हम उनके साथ नरमी का बर्ताव नहीं कर सकते? क्योंकि उनका हक मेरे ऊपर कितना ज्यादा है, किस कदर माँ बाप ने मुझे पाला पोसा है। अगर हम उनके साथ बदतमीजी और बदसुलूकी करें तो यह हमारे लिए इंसाफ की बात नहीं होती। आगे फरमाते हैं कि इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पांच अहकामात बयान किए, पांच अहकामात।
सबसे पहला रुख फला तकुल्लाहुमा उफ्फी वला तनहरहुमा कि तुम उनको उफ तक ना कहो, उफ तक कहने की ममानियत की गई है इस आयत में। जैसे तुम वालिदैन को कोई ऐसी बात ना कहो जो उनके दिल में ठेस पहुंचे, जो उनके दिल में तकलीफ हो, जो उनके दिल में नागवार उसे, ऐसी बात ना कहो, उफ तक ना कहो। और उफ कहने से मुराद यह है कि जिस तरह उफ कहना माना है उसी तरह से उनके साथ बदसलूकी करना, जबानदराजी करना भी उससे बढ़कर के माना है। इसी तरह दूसरा हुक्म जो है कि वालिदैन के साथ नरमी का बर्ताव करो, जैसे कि फला तकुल्लाहुमा उफ्फी वला तनहरहुमा, और उनको ना झिड़को, उनको ना झिड़को। जब इंसान बूढ़ा हो जाता है, उनकी उम्र ज्यादा हो जाती है, तो उनकी तबीयत में चिड़चिड़ापन होता है, उनके दिल में चिड़चिड़ापन पैदा हो जाता है, जिसके वजह से उनकी नाचाकियां होती हैं, कुछ अनबन होती रहती है। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वला तनहरहुमा, उनको ना झिड़को, इन सारी चीजों को बर्दाश्त करो और सब्र का मुजाहरा करो और वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक करो, इस चीज को फरमाया। और तीसरा हुक्म फरमाया वकुल लहुमा कौलन करीमा, और उनके साथ नरमी के साथ बात करो। तीसरा हुक्म जो इस आयत में फरमाया कि उनके साथ नरमी के साथ बात करो। और चौथी बात यह है कि वक्फिज लहुमा जनाह सुल्ल मिन रहमा, रहमत का बाजू उनके सामने झुका दो, रहमत का मामला करो। बाज़ मुफस्सिरीन ने इसकी तशरीह करते हुए फरमाते हैं जिस तरह मुर्गियां अपने चूजे को, अपने बच्चे को हर चीजों से, तमाम मुसीबत और तकलीफ से बचाने के लिए अपने परों के अंदर दाखिल कर लेती हैं, उसी तरह इंसान को चाहिए कि जब इंसान, जब वालिदैन बुढ़ापे की उम्र में पहुंच जाए, ज़ईफ और नाकवा हो जाए, तो उनके साथ रहमत का बर्ताव उसी तरह करें जिस तरह से मुर्गी अपने चूजे के साथ करती है। इसी तरह चौथी पांचवी चीज जो इस आयत में हुक्म दिया गया है कि वालिदैन के लिए दुआए खैर क्या करो, वालिदैन के लिए दुआए खैर क्या करो, और ये दुआ करो कि ऐ मेरे रब, तू वालिदैन पर उसी तरह रहमत और शफकत का मुजाहरा कर जिस तरह के उन्होंने मुझे छोटे में, बचपन में शफकत और मोहब्बत से पाला पोसा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दूसरी जगह कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया कि वस्सैना लिल्इंसान बिवालिदैही हमलतहु उम्मुहु वहनन अला वहन वफिसालहु फी आमैन अन अशकुर ली वलिवालिदैक इलैय मसीर, कि हमने इंसान को वसीयत की कि उनके वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक करें, और उनकी मां ने अपने हमल में, पेट में उनको दुख और तकलीफ सह करके रखा और दूध छोड़ाने की उम्र 2 साल की है, और तुम उनकी शुक्रिया अदा करो और तुमको हमारी तरफ लौट करके आना है, तुमको हमारी तरफ लौट करके आना है। इस आयत करीमा में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुक्म दिया कि इंसान को हुक्म दिया कि वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक का मुजाहरा करे, वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक का मुजाहरा करे, क्योंकि उसने तुमको अपने पेट में रखकर तरह तरह की मुसीबत और तकलीफों को बर्दाश्त किया और तरह तरह की मुसीबतें उनको लाही हुई, उन सारी चीजों को बर्दाश्त करके रखा। इन सारी चीजों के बदले में तुम उनके साथ हुस्न सुलूक करो, तुम उनके साथ हुस्न सुलूक का मुजाहरा करो। और इसी तरह इस आयत में एक अहकाम बयान किया गया है, एक हुक्म है कि दूध छुड़ाने का उम्र 2 साल है। इस आयत से पता चलता है
के मुद्दते रजान 2 साल है। 2 साल के बाद कोई बच्चा अगर किसी का दूध पी लेता है तो उससे रजात साबित नहीं होती है। इसी तरह एक हदीस में इसी आयत के आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शिर्क करने में वालिदैन की इताअत और खिदमत ना किया करो, यानी अगर वालिदैन तुमको शिर्क करने पर उभारे, अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ दूसरे को शादी ठहराने पर उभारे तो तुम उसकी इताअत नहीं करना है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इरशाद फरमाया ला ताअता फिल मारूफ ला ताअता फी मासियतिल्लाह इन्नम अत्ताअतु फिल मारूफ, कि इताअत मासियत में नहीं होती, अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी में इताअत नहीं की जाती है, इताअत सिर्फ भलाई काम में की जाती है, भलाई के कामों में की जाती है। इसी तरह हजरत असमा बिनत अबी बकर रजी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि सुलह हुदैबिया के मौके पर मेरी माँ मेरे पास आई जो मुशरिका थी, और फिर वो मेरे माल से कुछ मुतालबा करने लगी। मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास गया, ए अल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया और कहने लगा कि अल्लाह के रसूल मेरी माँ मुशरिका है और मेरी माल से कुछ रजवत रखती हैं, कुछ मदद चाहती हैं, क्या मैं इनके साथ सिला रहमी करूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम उनके साथ सिला रहमी करो। इस हदीस से ये पता चलता है कि वालिदैन मुशरिक ही क्यों ना हो, उनके साथ नरमी का बर्ताव किया जाए, उनके साथ शफकत का मामला किया जाए। जहाँ तक अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाफरमानी का ताल्लुक है तो अगर वालिदैन अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी करने पर उभारे तो उनकी इताअत नहीं करना है। इसी तरह वालिदैन से नेकी करना अल्लाह रब्बुल आलमीन को महबूब अमल में से, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन को बहुत ज्यादा पसंद है। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम ए सहाबा इकराम ने अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल, ए मैंने अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल अय्युल अमल अहब्बु इला अल्लाह अस्सा व जल्ला, कौन से अमल सबसे ज्यादा अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंदीदा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अस्सलातु अला वक्तिहा, कि नमाज को उनके औकात में अदा किया करो, नमाज को उनके औकात में अदा किया करो, यानी वक्त के मुताबिक नमाज पढ़ा करो। और फिर हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद फरमाते हैं सुम्मा फिर कौन सा अमल अल्लाह रब्बुल आलमीन को सबसे ज्यादा पसंदीदा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बिरुल वालिदैन, वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक करो। सुम्मा मनई फिर कौन सा? तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सुम्मा अल जिहाद फी सबीलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में जिहाद करना यह सबसे बड़ा अमल है। इस हदीस में अगर आप गौर फिक्र करें तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक करने को अल्लाह रब्बुल आलमीन के राजी होने का जरिया बताया, यानी अगर हम वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक करेंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे अमाल से राजी होगा, खुश होगा। इसी तरह वालिदैन की खिदमत करना जिहाद से भी अफजल है। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि एक सहाबी रसूल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल मैं जिहाद करना चाहता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अलकल अबवाब, क्या तुम्हारे पास वालिदैन हैं? तो उन्होंने कहा हाँ अल्लाह के रसूल मेरे पास वालिदैन हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फर्ज सुम्मा जाहिद फीहिमा, कि जाओ लौट जाओ उनके पास जिहाद करो, यानी उनके साथ नरमी शफकत का मामला करो, उनके साथ हुस्न सुलूक करो। इसी तरह वालिदैन की खिदमत करना जन्नत में ले जाने वाले अमाल में से है। जैसा कि हजरत मुआविया बिन जाहमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि मैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल मैं जिहाद करना चाहता हूँ, अपना नाम जिहादियों में शुमार करना चाहता हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या तुम्हारे पास माँ बाप हैं? तो उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फलजिम हुमा फलजिम हा
فَإِنَّ الْجَنَّةَ عِنْدَ رِجْلِهَا کہ انہی کو لازم پکڑو، یعنی اپنے والدین ہی کو لازم پکڑو، کیونکہ ان کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ یعنی تم اگر والدین کے ساتھ حسن سلوک کا مظاہرہ کرتے ہو، والدین کے ساتھ اچھائی کا برتاؤ کرتے ہو، اچھے سلوک کے ساتھ پیش آتے ہو، تو اللہ رب العالمین ان کے بدلے میں تمہیں جنت نصیب کرے گا۔ اسی طرح ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تیرے ناخلق اس شخص کی ناخلق آلود ہو، اس شخص کی ناخلق آلود۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ لفظ تین مرتبہ دہرایا، اور پھر صحابہ کرام نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول کس کی ناخلق آلود ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس شخص کی ناخلق آلود ہو جس نے اپنے ماں باپ کو بڑھاپے کے عمر میں پایا ہو، اور بڑھاپے کے عمر میں پا کر اس کی اطاعت اور اس کی فرما برداری کر کے، اس کے ساتھ حسن سلوک کر کے اپنے آپ کو جنت کا مستحق نہ بنا لیا۔ اس حدیث میں غور کیجیے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو شخص والدین کی خدمت کرتا ہے، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے، والدین کی فرما برداری کرتا ہے، والدین کا کہنا مانتا ہے، تو اللہ رب العالمین اس کے کہنا ماننے کی وجہ سے، ان کی فرما برداری کرنے کی وجہ سے ان کو جنت نصیب فرماتا ہے۔ اسی طرح حضرت یا والدین سے حسن سلوک کرنا بڑے گناہوں کا کفارہ بھی ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک صحابی رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا کہ اللہ کے رسول میں نے بہت بڑی گناہ کر لی ہے، کیا میرے لیے کوئی توبہ ہے، توبہ کی قبولیت کا کوئی چیز ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں بالکل ضرور ہے، کیا تمہارے ماں باپ زندہ ہیں؟ تو انہوں نے کہا نہیں اللہ کے رسول، میرے ماں باپ نہیں ہیں۔ تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا کہ تمہاری خالہ زندہ ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں اللہ کے رسول میرے خالہ زندہ ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ ان کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرو، ان کی خدمت کیا کرو، ان کے ساتھ اس نے سلوک کیا کرو۔ اس حدیث سے بھی پتا چلتا ہے کہ والدین کی خدمت کرنا، والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرنا، والدین کے ساتھ نرمی کا برتاؤ اختیار کرنا کس قدر اہمیت کے حامل ہے، کس قدر اللہ رب العالمین کو پسندیدہ ماننے سے ہے۔ اسی طرح والدین کی رضامندی اللہ رب العالمین کی رضامندی میں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رضا اللہ فی رضا الوالدین وسخط اللہ فی سخط الوالدین، کہ اللہ رب العالمین کی رضا مندی والدین کی رضا مندی میں ہے، اور والدین کی اللہ رب العالمین کی نافرمانی والدین کی نافرمانی ہے۔ اس حدیث میں غور فکر کیجیے تو آپ کو پتا چلے گا کہ اگر ہم والدین کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں، اچھا برتاؤ کرتے ہیں، ان کا کہنا مانتے ہیں، ان کو خوش رکھتے ہیں، تو اللہ رب العالمین بھی ہم سے خوش ہوگا، اور اگر ہم والدین کی نافرمانی کرتے ہیں، ان کو ناخوش رکھتے ہیں، ان کے ساتھ ظلم و زیادتی کرتے ہیں، تو اللہ رب العالمین بھی ہم سے ناخوش ہوتا ہے، اللہ رب العالمین بھی ہم سے ناخوش ہوتا ہے۔ اسی طرح آئیے دو چار حدیثیں والدین کی نافرمانی کے تعلق سے بھی ذکر کرتے ہیں۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں تم کو سب سے بڑے گناہوں کے بارے میں نہ بتاؤں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال تین مرتبہ فرمایا، تین مرتبہ یہ سوال دہرایا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الشرک باللہ وحقوق الوالدین، اللہ رب العالمین کے ساتھ دوسرے کو شریک ٹھہرانا اور والدین کی نافرمانی کرنا یہ سب سے بڑا گناہ ہے، گناہ کبیرہ میں سے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم لیٹے ہوئے تھے، فوراً اٹھ کر کے بیٹھے اور کہنے لگا کہ اللہ قول الزور و شہادت الزور، خبردار متنبہ ہو جاؤ، آگاہ ہو جاؤ، جھوٹی گواہی دینے سے اور جھوٹ بولنے سے۔ اسی طرح والدین سے بدسلوکی کرنے والا انسان اللہ رب العالمین کی رحمت سے بھی دور ہوتا ہے، اللہ رب العالمین کی رحمت سے بھی محروم ہوتا ہے، جیسا کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ سلام اللہ ينظر الله اليه يوم القيامه عاق لوالديه مدمن الخمر والمنان اعتاره، کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین قسم کے لوگوں کو اللہ رب العالمین قیامت کے روز اپنی رحمت کی نگاہ سے نہیں دیکھے گا۔ ان میں سے پہلا والدین کی نافرمانی کرنے والا،
दूसरा हमेशा शराब पीने वाला, और दूसरा तीसरा यह है कि अलमन्नान अताहू के देने के बाद एहसान जतलाने वाला। एहसान जतलाने वाला इसको कहते हैं कि अगर कोई मिस्किन है, कोई गरीब है, हम उसको मदद के लिए कुछ रुपया पैसा दे दिए, उसकी मदद कर दिए, और फिर जब कल हुआ यानी कल मेरी बारी आई तो वो मदद नहीं किया, तो हम उससे कह दिए कि हमने तुमको कुछ दिन पहले मदद की थी, क्या तुम मेरी मदद नहीं करोगे। यही हुआ एहसान जतलाने वाला। एहसान जतलाना इसी चीज को अल्लाह ने एहसान जतलाने वाला बनाया। और इसी तरह वालिदैन अगर जरूरतमंद हो तो उनका देखभाल किया जाए, उनकी देखभाल की जाए, अगर बीमार हो तो उनकी दिमागदारी की जाए, उनका दवा और इलाज किया का बंदोबस्त किया जाए। जैसा कि हजरत अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं, एक सहाबी रसूल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहा कि अल्लाह के रसूल, मेरे माँ बाप मेरे माल में से कुछ रगबत रखते हैं, माल चाहते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे माल उसी के लिए है, तुम्हारे माल उसी के लिए है, यानी वो तुम्हारे माल में से जितना चाहे खर्च कर सकता है। और इसी तरह वालिदैन के हक में दुआ करते रहना चाहिए, वालिदैन के हक में दुआ करते रहना चाहिए, रब्बि हुम्मा अकरमा रब्बी यानी सगीरा, कि ऐ हमारे रब तो हमें तो वालिदैन पर, हमारे वालिदैन पर उसी तरह रहमत और शफ़क़त का बर्ताव कर जिस तरह के उन्होंने मुझे बचपन में पाला पोसा, शफ़क़त के साथ पाला पोसा और मोहब्बत और मुअद्दत का इजहार किया। इसी तरह वालिदैन को भी चाहिए कि अपने औलाद को नेक बनाए, अपने औलाद को नेक बनाए, क्योंकि नेक जो औलाद पीछे छोड़ करके जाता है तो मरने के बाद भी उनको सवाब मिलता रहता है। जैसा कि हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तलासु के तीन अमल ऐसे हैं, इदा मातल इंसान इनकत अनहु अमलहु इल्ला मिन थलाथ, सदक़ा जारिया او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له, कि जब इंसान मर जाता है तो उनके तीन किस्म के अमल उनके पास पहुंचते रहते हैं, सारे उसके अलावा सारे अमल मुंतकिल हो जाते हैं। एक सदका जारिया, सदका क्या हो तो सदका का अमल मिलता रहता है, और इसी तरह दूसरा सदका जारिया और इल्म इंतफा भी, ऐसा इल्म दुनिया में छोड़ करके क्या हो जिससे लोग फायदा उठाते हों, जिससे लोग मुस्तफीद होते हों, तो ऐसे शख्स के लिए कब्र में मरने के बाद भी उनको अमल का सवाब मिलता रहता है। और तीसरी जो फरमाया कि वालिदैन अपने औलाद को नेक बना करके छोड़ के गया, नेक छोड़ करके गया, नेक बनाया हो तो जब तक वो औलाद वालिदैन के लिए दुआ करेगा अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके लिए सवाब देता रहेगा, उनको सवाब देता रहेगा। आज नजर दौड़ाया जाए, हालात हाजरा का जायजा लिया जाए तो हमें पता चलता है कि वालिदैन अपने औलाद से नाखुश है, वालिदैन अपने औलाद से नाखुश है, औलाद अपने वालिदैन से नाखुश है। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ यह है कि हम अल्लाह और उसके रसूल के बातों को पचे पुस्त डाल दिए, हम अल्लाह और उसके रसूल के फरामीन को फरामोश कर चुके हैं, उनके कहे हुए कहने के मुताबिक को यानी अल्लाह के रसूल के हदीस को भुला बैठे हैं, कुरान को भुला बैठे हैं। कुरान ने जो हमें वालिदैन के साथ हसने सलूक का हुक्म दिया है उन सारी चीज़ों को पशे पुश्त डाल दिए, उन सारी चीज़ों को छोड़ दिए हैं जिसके बिना पर आज हम सलील वख़ार हैं। आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तो हम तमाम मुसलमानों को वालिदैन के साथ ज्यादा से ज्यादा हुस्न सुलूक करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन तो वालिदैन के साथ ज्यादा से ज्यादा हुस्न सुलूक अदा करने की तौफीक अता फरमा। आमीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो वालिदैन अपने औलाद से बेजार है, जो वालिदैन अपने औलाद से नाराज है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन तो उस वालिदैन के अंदर उल्फत और मोहब्बत और मुहब्बत पैदा कर दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो वालिदैन जो औलाद अपने वालिदैन से बेजार है, वालिदैन से नाराज है, अल्लाह रब्बुल आलमीन तू
उनके अंदर मोहब्बत और मुआदत पैदा कर दे, उनके अंदर मोहब्बत और मुआदत पैदा कर दे। या अल्लाह रब्बुल आलमीन, हम गुनहगार हैं, खताकार हैं, हमारी गुनाहें बहुत ज्यादा हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन तो हमारी गुनाहों को माफ फरमा। या अल्लाह।